हाय गाइस, आज हम लोग एक लोकेशन से वापस हुए थे और जो है वहाँ हम लोग चाय पीने के लिए बैठे चौराहे पे। तो वहाँ कुछ लोग बैठे थे और वो लोग कहे, बात होने लगी तो ये हुआ कि हम लोग हॉन्टेड वीडियो बनाते हैं। तो उन्होंने कहा उस जंगल में रोने की आवाज़ आती है और जो है तो वो लोग बताए काफ़ी डरावना जंगल है और जंगल में किसी चीज़ की रोने की आवाज़ आती है। तो हम लोग कहे, हम थे कैमरामैन मेरे राज भाई थे, तो हम लोग विजिट करने के लिए फिर निकल पड़े कि चलिए देखते हैं वहाँ क्या होता है, कैसे है, क्या रोता है, क्या नहीं होता है। तो अपने साथ एक छोटा बच्चा भेजे हुए हैं जो कि यहाँ आने के बाद वो मना कर रहा था कि हम नहीं जाएंगे वहाँ। उनके साथ जो है वो कहा कि हम लोग चलते हैं, लेकिन यहाँ वो काफ़ी दिन से डरा हुआ था पहले से, उसके घर वाले बहुत डांटते हैं और जो है वो बच्चा मेरे साथ आया हुआ है। जो है मेरे साथ एक छोटा बच्चा, आइए बेटा। नमस्कार दोस्तों। तो बेटा ये बताइए कहाँ है बाग? बाग उधर आगे है, आगे चलिए। तो जो है हम लोग चलते हैं और देखते हैं वहाँ किस चीज़ की आवाज़ आती है, कैसे रोता है, क्या होता है। वो लोग जिस हिसाब से बताए हैं, हम हैं, मेरे साथ मेरे राज भी हैं और जो है हम लोग वहाँ से कैमरा तो साथ लेके चलते ही हैं, हम लोग साथ में ही चलते हैं और हम लोग देखने के लिए आए हैं उस बाग में होता क्या है, कौन सी घटना घटती है, रोने की आवाज़ आती है। बेटा तो बेटा बाग तो यहाँ से स्टार्ट है ना, और बाग में आप कभी रोने की आवाज़ सुनी? हाँ चाचा, हम बहुत बार आवाज़ सुने, इधर सुने रहे, बीमार हो गए थे। अब तब मम्मी ऐसा हरकत ही ना हुई यहीं से, हम आपको नीचे दिखाए थे, उसके बाद हम चले गए। मतलब आप यहाँ आए थे और अचानक आप डर गए, डरने के बाद आप बीमार हो गए, उसके बाद जो है आपके घर वाले जो है बहुत परेशान होने के बाद आपको झाड़ फूक करवाए तो आप सही हुए? हाँ हाँ। अच्छा, मतलब अभी भी आप डरते हैं? हाँ डरते हैं। अच्छा, आवाज़ बहुत आता है वहाँ से। अच्छा, तो बेटा साथ चल सकते हो या डरने की ऐसी कोई दिक्कत हो तो आप हमें दिखा के उसके बाद आप अपने दोस्तों के साथ आप वापस चले जाइएगा। तो बात कहाँ से शुरू होती है? ये तो शुरू है, तो चलने का रास्ता किधर से है? आइए कैमरामैन देखते हैं भाई। मतलब बाग ये है ना, ये बाग ये है। तो बेटा जो है बाग यही है। हाँ ना, या यहीं से आप चले गए, यहीं चला जाइए, हम जाते हैं। हम अंदर चले जाएं? अरे चलिए थोड़ा और अंदर से दिखा दीजिए अगर आपकी हिम्मत है तो। नहीं, आप नहीं जा सकते हैं? हमें बहुत डर लगा। तो राज भाई हम लोग करें क्या? तो हम दोनों को ही अंकल चलना पड़ेगा अंदर। तो ठीक है आप जाइए, तो हम जो है अब हम दोनों ही अंदर अंकल, अब हमें ही चलना पड़ेगा, यही बताए ना यहाँ पे। यार राज भाई चलिए हिम्मत करके चलते हैं, थोड़ा देखते हैं। लेकिन यार ये तो बच्चा बता के चला गया यार, हम जानते तो हम बड़े को ले आते, लेकिन कहीं कहीं बता देगा ये बच्चा। यार राज भाई बात तो बड़ी खराब है यार, के अंदर कैसे जाएं? बहुत खाना दिखाई दे रहा है यार है तो बहुत खाना, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो राज भाई हम लोग चले अंदर? डर तो बहुत लग रहा है अंकल। यार कुछ देखिए हिल रहा है, कुछ न कुछ हिल रहा है। अरे है क्या ये? गाइस देख सकते हैं यहाँ हरकत शुरू हो गई है क्या? आइए कैमरामैन है क्या? देखते हैं। अंकल डर लग रहा है अंकल, संभाल के देखो, पूरा पेड़ हिल रहा है, इधर से हिल रहा है ना, पूरा पेड़ हिल रहा है यार ये तो अकेला है क्या? हरकत है क्या है यहाँ? एक बार इधर और दिखाओ, हम देखिए भाई। इधर कौन? अरे भाई कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अंकल क्या हो रहा है अंकल? यार दो लोग इधर से रोने की आवाज आ रही है। इधर से ये देखते हैं। इधर से रोने की आवाज आ रही है ना। ये पहले बैठ के देखिए, कुछ दिखाई दे रहा है? कुछ नहीं अंकल, पता ही नहीं चल रहा डर है। लग रहा है यार। अरे इधर से अब क्या? बहुत आराम से चलिए।
इधर देखिए, पता ही नहीं चल रहा। कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है यार। यार कुछ है। अरे फिर इधर से यार ये तो जंगल में बच गए। अंकल ये है क्या ये? अंकल वो लोग सही बोल रहे थे। अंकल फिर इधर से। अंकल हम करें क्या? शांत रहो, पहले क्लियर करो किधर से है ये। यार ऐसा लग रहा है कि दो लोग रो रहे हैं यार। ऐसा लग रहा है 2 लोग रो रहे हैं ना। हाँ समझ में नहीं आ रहा, कुछ दिख भी नहीं रहा। शांत हो गया है, रुको देखते हैं इधर। अरे यार अब इधर कहाँ से? यार राज भाई इधर आइए, राज भाई इधर आइए। इसमें देखिए, यहाँ तो नहीं रो रहा है। यार राज भाई कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्या? कैमरा चालू रख के रहिएगा, जूम करके लीजिएगा। कुछ नहीं है अंकल जी, यहाँ पे कुछ नहीं एक है। मिनट चुप रहो, देखो पहले। अरे राज भाई वहां तक चले क्या? डर लग रहा है। राज भाई हम लोग चलते हैं, उधर देखते हैं। यहाँ जहाँ रोने की आवाज यहीं से आ रही थी ना, और आराम से आइएगा, कैमरा एकदम ऑन करके आइएगा, ठीक है? कैमरा ऑन नहीं है अंकल जी। अंकल जी डर लग रहा है, थोड़ा संभाल के। डर तो मुझे भी लग रहा है। कुछ दिखा वहाँ पे? राज भाई संभाल के चलना, ऊंचा बहुत है यहाँ। आइए हम आपको दिखाते हैं। तो राज भाई यहीं से रोने की आवाज आ रही थी ना, देखो यहाँ तो कुछ नहीं है यार। यहाँ भाई कुछ नहीं है राज भाई। उधर से आ रही है भाई, एक मिनट सामने। शांत रहिए, पूरा कैमरा ऑन करिए। पहले आगे चले पहले वहाँ से देखते हैं। वहाँ से जल्दी इधर चलते हैं। कुछ दिखाई नहीं दे रहा। आइए आवाज तो यहीं से आ रही है, कुछ भी नहीं है। रोने की आवाज यहीं से आ रही है। देखिए फिर रोएगा वो। बंद। देखिए आवाज आ रही। रोने की आवाज यहीं से है, लेकिन यार कैमरे में भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा। देखिए रो रहा है। बेटा देखिए इसमें कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। हम लोग क्या करें? एक काम करते हैं राज भाई, यहाँ से निकलते हैं, यहाँ चलते हैं। लेकिन रुको यार अंकल जी राज भाई, अरे कुछ नहीं है, पेड़ पे भी नहीं है। क्या था ये? क्या है देख सकते हैं गाइस, यहाँ कुछ नहीं है। अंकल पेड़ पे भी कुछ नहीं दिख रहा। अरे क्या था क्या था ये? गाइस अब हम लोग ये वीडियो यहाँ शूट नहीं कर पाएंगे, ये तो बहुत डरावना जगह था। अंकल लोगों का कहना सही था। उनका कहना बहुत सही था भाई। ये क्या किया? अंकल जी निकलिए यहाँ से निकलिए। उन लोगों से पहले उन लोगों से मिलते हैं। चलिए चाय की ट्रिप चलते हैं, और वीडियो बंद करिए पहले।